आज आपके साथ शेयर करेंगे बादाम का शरबत। तो उसके लिए 2 कप बादाम लेकर रात को भिगो दिए थे और अब उनका छिलका उतार लिया है। सब्ज इलायची के दाने निकालकर उन्हें भी पानी में भिगो दिया था। ये आधा कप खसखस है, उसे भी रात को भिगो दिया था और पानी निकाल दिया है। चीनी 1 किलो, पानी 1 लीटर। इन्हें ग्राइंड करेंगे। बादाम, खसखस और इलायची पानी के साथ डाल दें। एक कप पानी डालकर ग्राइंड करें। इस तरह से स्मूथ पेस्ट तैयार कर लें। हाई फ्लेम पर एक पैन में 1 लीटर पानी डालें और साथ ही 1 किलो चीनी डाल लें और जब बॉइलिंग स्टार्ट होगी उसके बाद आप इसे 5 से 6 मिनट तक पकाएं। छः मिनट के बाद जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो डालें और अच्छी तरह से मिक्स करें और चम्मच चलाते हुए 6 से 8 मिनट तक दोबारा पकाएं। 8 मिनट हो गए हैं। बादाम का शरबत तैयार है। शरबत ठंडा करने के बाद इस तरह से एक बोतल में डालकर 1 से 2 महीनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रिज में रखकर शरबत बनाने के लिए गिलास में थोड़ी बर्फ़ डालें और 2 टेबलस्पून बादाम का शरबत डालकर पानी डाल दें। मिक्स करके नोश फरमाएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। नई वीडियो के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। आप इस शरबत को छान के भी इस्तेमाल कर सकते हैं और छाने बगैर भी। इंग्रेडिएंट लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।